Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس کی آیت کریم آپ کے روبرو تلاوت کی گئی. اللہ کا فرمان ہوا ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعاً یستضعفوا طائفۃ منہم یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم, کہ بے شک فرعون نے زمین میں سرکشی کر رکھی تھی اور اس نے مصر کے رہنے والوں کو کئی گروہوں میں بانٹ رکھا تھا, ٹولیوں میں بانٹ رکھا تھا, اور ان میں سے ایک گروہ یعنی بنو اسرائیل کو بہت ہی کمزور سمجھ کر دبا رکھا تھا. ان کے لڑکوں کو ذبح کر دیا کرتا تھا, ان کی لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دیا کرتا تھا. انہ کان من المفسدین, وہ بڑا ہی فسادیوں میں سے تھا. حضرات, اللہ رب العالمین خیر خواہی, ہمدردی, محبت, پیار, عدل و انصاف کو پسند کرتا ہے اور ایسے بندوں کو بھی پسند کرتا ہے جو ان صفات سے متصف ہو, اور اس کے مقابلے میں لڑائی جھگڑا, ناانصافی, ظلم و زیادتی کو بے حد ہی ناپسند کرتا ہے اور ایسے بندوں سے بھی بے حد نفرت کرتا ہے جو اس طرح کے کاموں میں ملوث ہو. کتاب و سنت میں جگہ جگہ ان قوموں کا, ان لوگوں کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے کیا ہے جو عذاب الہی کا لقمہ بنی, جن پر اللہ کا عذاب آیا. اللہ نے کہا کہ اگر ان پر عذابات مسلط ہوئے ہیں, اگر ان پر عذابات آئے ہیں تو اس لیے نہیں, نعوذ باللہ, کہ اللہ رب العالمین ظالم ہے. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, اللہ رب العالمین نے انہیں عذاب دے کر, اللہ رب العالمین نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا, بلکہ یہ لوگ زمین پر اللہ کی نافرمانی کر کے, اللہ سے بغاوت کر کے خود ہی ظلم کر رہے تھے. حضرات, جب ظلم ہوتا ہے تو شریعت کی تعلیم یہ ہے کہ تم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, مظلوم کے ساتھی بن جاؤ, مظلوم کے دوست بن جاؤ, مظلوم کے دست اور بازو بن جاؤ. یہ مومنانہ کردار ہے کہ جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہو مومن مظلوم کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے.
बुखारी शरीफ की रिवायत है, बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिनसरिल मज़लूम, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है कि हम मज़लूमों की मदद करें, मज़लूमों के मददगार बने, तमाशाई ना बने, देखने वाले ना बने, जालिम के जुल्म को देखने वाले ना बने। क्यों? अगर जालिम जुल्म कर रहा है आप तमाशाई बने हुए हैं, इसके नताइज क्या सामने आते हैं? अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जालिम जुल्म कर रहा हो, लोग तमाशाई बनकर देख रहे हो, जालिम जुल्म कर रहा है, मजलूम कुचला जा रहा है, मजलूम मसला जा रहा है और आप तमाशाई बने हुए हैं, तो ऐसी सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये आम कानून है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे समाज पर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी कौम पर अपना आम अजाब भेजता है। और उस अजाब की जद में सिर्फ बुरे लोग नहीं, सिर्फ गलत लोग नहीं, सारे के सारे आते हैं। अगर जालिम जुल्म कर रहा है, आप देख रहे हैं, उसका हाथ नहीं बटा रहे, उसको हक नहीं दिला रहे, अपनी मोबाइल से, अपनी जेब से अपने मोबाइल को निकाल कर आप वीडियो बनाने में लगे हुए हैं, कोई उसको हॉस्पिटल लेकर जाने वाला नहीं है, आप तमाशाई बनकर देख रहे हैं, अगर ऐसा है किसी समाज में, अगर ऐसा है किसी मुआशरे में, अगर ऐसा है किसी कौम में, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का कानून है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे समाज पे, ऐसे मुआशरे पे अजाब भेजता है, और उस अजाब की जद में सारे लोग आते हैं, अच्छे भी, बुरे भी, नमाजी भी, बेनमाजी, सारे के सारे लोग आते हैं। वहीं जुल्म के ताल्लुक से शरीयत की दूसरी तालीम यह है कि अगर आप मजलूम के साथ नहीं हो सकते, अगर आप इतने बस बेबस हैं कि आप मजलूम का साथ नहीं दे सकते, मजलूम के साथ खड़े नहीं हो सकते, तो कम से कम इतना तो करो कि जालिम का साथ ना दो, जालिम के हाँ में हाँ ना मिलाओ, जालिम की शाबाशी ना करो, जालिम की तारीफ ना करो। क्यों? वला तरकनु इलल्लज़ीना ज़लमू फतमस्सकुमुन नार। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है अगर तुम जालिम की तरफदारी करोगे, अगर जालिम की सोहबत में, मजलिस में जाकर बैठोगे, तो तुम भी शरीक जुर्म हो जाओगे, और जिस आग की वईद जालिम के लिए आई है उस आग के मुस्तहिक तुम भी बन जाओगे। मेरे भाइयों, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात मुबारक को देखिए। नबूवत से पहले हमारे नबी जिन खूबियों और कमालात से पहचाने गए, उनमें एक खूबी और एक कमाल आपका ये था, मजलूम का साथ देने में सबसे आगे हुआ करते थे। सीरत की किताबों में मजकूर है कि जब मक्का में बदामनी आम हो गई, जुल्म व ज़्यादती आम हो गई, मक्का के कुछ अच्छे लोग जो भले थे काफिर थे, मुशरिक थे, लेकिन इंसाफ पसंद थे, जुल्म को बर्दाश्त करने वाले नहीं थे, जब मक्का में जुल्म व ज़्यादती आम हो गई, अच्छे लोग वहाँ खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि हम मक्का से बदअमनी को ख़त्म करेंगे, जुल्म व ज़्यादती को ख़त्म करेंगे, जालिम का हाथ पकड़ेंगे, मजलूम को उसका हक दिलाकर रहेंगे। और इसके लिए उन्होंने एक अंजुमन कायम की, जिस अंजुमन का नाम हिल्फुल फुजूल दिया गया है, सीरत की किताबों में आप पढ़ सकते हैं, उस अंजुमन का नाम हिल्फुल फुजूल दिया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी उनकी ईदों में शामिल नहीं हुए, कभी उनके त्योहारों में शामिल नहीं हुए, उनकी मजलिसों में शामिल नहीं हुए। जब वही मक्का के काफिर मुशरिक एक अच्छे काम के लिए उन्होंने अंजुमन कायम की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर के तौर पर उसमें शामिल हुए, क्योंकि उन्होंने अच्छा काम किया था। जालिम को जुल्म से रोकना है, मजलूम को उसका हक दिलाना है। मेरे भाइयों, जब जालिम जुल्म करता है, अपने आप को ताकतवर समझता है और मजलूम को कमज़ोर समझता है, ये हर जालिम की सबसे बड़ी भूल है। मजलूम को कमज़ोर समझना, अपने आप को ताकतवर समझना, ये हर जालिम की सबसे बड़ी भूल है। ऐसा क्यों?
क्योंकि अगर जालिम के साथ पूरी दुनिया खड़ी है, वो कमजोर है, मजलूम तन्हे तन्हा है, वो ताकतवर है। क्यों? इसलिए कि मजलूम के साथ एक ऐसी चीज है, मजलूम के साथ एक ऐसी ताकत है जिसका तोड़ जालिम के पास नहीं, जिसका जवाब जालिम के पास नहीं। वो क्या है? मजलूम की आहें, मजलूम की बददुआएं, मजलूम का दुख, उसका दर्द, उसका रंज, उसका गम जब आहों की शक्ल में, बददुआओं की शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में जाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन भी कहता है बेइज्जती व भी जलाली लअनसुरन्नहु वलौ बादहीन, मेरे बंदे, मेरे मजलूम बंदे, तेरे पे जुल्म हो रहा है, तूने जुल्म की हालत में, मजलूमियत की हालत में मुझको पुकारा है, लअनसुरन्नहु, कसम है मेरी इज्जत की, कसम है मेरी जात की, मैं तेरी मदद जरूर करूंगा चाहे थोड़ी देर ही सही, मैं तेरी मदद जरूर करूंगा चाहे थोड़ी देर ही सही। किताबो सुन्नत ने, इस्लामी तारीख ने बड़े बड़े नमूने पेश किए हैं कि वक्त के तख्तो ताज के मालिक ने, बड़े बड़े ओहदे और मनसब के मालिक हुक्मरानों ने, जालिमों ने जब बेकसों पे जुल्म किया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन जालिमों को जो अजाब दिया है, आज भी और कयामत तक के आने वाले लोगों के लिए इबरत और नसीहत है। इस्लामी तारीख में भरे पड़े हैं इस तरह के वाकयात। खलीफा अब्बासी मामून रशीद, आपने नाम सहाबा के तरीके से हट चुका, ताबईन और तबे ताबईन के तरीके से हट चुका, उसके दौरे हुकूमत में नए नए नजरियात, अफकार ख्यालात, अकायद जन्म ले रहे हैं। उन्हीं में से एक फितना का जन्म यह हुआ कि कुरान भी मखलूक है, कुरान भी मखलूक है, हालांकि कुरान मखलूक नहीं, कुरान अल्लाह का कलाम है। और इस काम के लिए उसने सबसे पहले टारगेट बनाया उस वक्त के उलमा को, सारे उलमा को अपने पास बुलाया और कहा कि आप सब के सब लोग ये फतवा जारी कीजिए कि कुरान मखलूक है, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है। जिन उलमाओं ने उनकी बातें मानी, बड़े बड़े तोहफे और तहाइफ से नवाजे गए, और जिन्होंने उसकी बात नहीं मानी, वजीफे बंद कर दिए गए, तनख्वाहें बंद कर दी गई, तरह तरह की अजियतें और परेशानियां, परेशान उनको किया गया। इसी हवाले से आपने सुना होगा इमाम अहले सुन्ना इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र कि मानो कुरान मखलूक है, ना मानने पर इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह पे जो जुल्म और सितम किए गए, जो कोड़े बरसाए गए, कोड़े बरसाने वाले जल्लाद का ये कौल है कि जिस तरह के कोड़े मैंने इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की पीठ पे बरसाए हैं, अगर वो कोड़े मैंने हाथी पे मारे होते वो भी चीख उठता। लोगों ने कहा ए खलीफा, अगर आप लोगों से ये मनवाना चाहते हैं कि कुरान मखलूक है, तो सबसे पहले इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह से फतवा जारी करवा दीजिए कि हाँ कुरान अल्लाह का मखलूक, अल्लाह की मखलूक है, सारी की सारी कौम मान जाएगी, सब मान जाएंगे हाँ कुरान अल्लाह की मखलूक है। मामून रशीद ने कहा क्या इमाम अहमद बिन हम्बल अब तक नहीं माने? कहा नहीं माने। कहा ऐसा करो, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को मेरे पास लेकर आओ। मुल्क शाम तरतूस में मामून रशीद वहां है। कहा इमाम अहमद बिन हम्बल को मेरे पास लेकर आओ। अब तक तो कोड़े खाते खाते जिस्म जवाब दे चुके थे, लागर और कमजोर हो चुके थे, अब कोई ऐसी अजियत देना चाहता था कि माने बगैर कोई चारा ना रहे इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को। कहा मेरे पास लेकर आओ। पुलिस ने हथकड़ियां पहनाई, कहा अब तक तो हम लोगों के कब्जे में आप थे, अब आपको खलीफा वक्त खुद बुला रहे हैं, आपको तरतूस जाना है, मुल्क शाम जाना है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने जब सुना कि अब मुझे बादशाह वक्त ने तलब किया है, बुलाया है, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह
घुटनों के बल जमीन पर बैठ गए, आंखों से बेतहाशा आंसू जारी हो गए, नजरें आसमान की तरफ उठाई, हाथ को अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने बुलंद किया और कहा, या सैयदी गर्रा हिल्मों का हाजल फाजिर, या सैयदी गर्रा हिल्मों का हाजल फाजिर, हत्ता तजर्रा अला औलियाई का बिज़र्बी वल क़त्ल फक्फिनी। ये दुआ इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैहि ने की। कहा, ऐ मेरे सरदार, ऐ मेरे परवरदिगार, तेरे हिल्म ने, तेरे कुव्वत बर्दाश्त ने, तेरे सब्र ने, तेरी ढील ने, तेरी मोहलत ने इस जालिम को धोखे में डाल रखा है। इतना जरी हो चुका है ये कि ये तेरे बंदों को मार रहा है, कत्ल कर रहा है। फक्फिनी, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन, इस जालिम के मुकाबले में तू मेरे लिए काफ़ी हो जा। और तारीखी रिवायत में यह भी लफ्ज़ मिलता है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन, आज इस जालिम का तू मुझे चेहरा ना दिखाना। दिल से जो आह निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। दिल से जो दुआ निकलती है उसके अंदर पर नहीं लगे होते, लेकिन परवाज उसमें ज़रूर होती है। मेरे भाइयों, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के दिल से दुआ निकली। लिखने वालों ने लिखा है कि इससे पहले पुलिस इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को लेकर मामून रशीद के पास जाए, उससे पहले मामून रशीद के मौत की खबर आ गई। अल्लाह, उससे पहले मामून रशीद के मौत की खबर आ गई। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन का कानून है, अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं होती। अल्लाह रब्बुल आलमीन जालिम के गुरूर को आखिरत में जो कुचलेगा वो तो है ही, आखिरत से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में जालिम के गुरूर को जरूर कुचल कर रखता है। गरचे उसकी हिकमत और मशीयत के तहत थोड़ी देर हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जालिम को यूं ही दुनिया से जाने दे, ऐसा नहीं हो सकता। जालिम हुक्मरान, हुक्मरान वक्त जिसका काम होता है अपनी रियाया के दुख और दर्द को बांटना, जिसका काम होता है उनके आंखों का आंसू पोंछना, अगर वही दुख और दर्द देने लगे, हुक्मरान का काम अपने रियाया के साथ कैसा होता है, हुक्मरान का रोल अपने रियाया के साथ, अपनी कौम के साथ कैसा होना चाहिए, आओ हमारे इस्लाम में हम बताते हैं। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु का शानदार दौरे हुकूमत है। अपने मामूल के मुताबिक उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीने की गलियों में गश्त कर रहे हैं। ये होते हैं हुक्मरान। रियाया सोती है, खलीफा जाग रहे हैं। कौम सो रही है, कौम का निगरान जाग रहा है। ये होता है हुक्मरान। अपने मामूल के मुताबिक मदीने की गलियों में घूम रहे हैं, गश्त कर रहे हैं। गश्त करते करते मदीने से बाहर निकल जाते हैं, एक मैदान से गुजरते हैं। उस मैदान में देखते हैं एक कोने में खीमा लगा हुआ है, एक कोने में खीमा लगा हुआ है। उसके पास गए, जाकर देखते हैं खीमे के बाहर एक आदमी बैठा है और अंदर एक औरत के रोने और कराहने की आवाज आ रही है अंदर से। और करीब गए, उस आदमी से सलाम किया, कहा, मेरे भाई कौन, आप यहां कैसे? उस आदमी ने कहा, जनाब, उसको मालूम नहीं कि ये अमीरुल मोमिनीन है। कहा, जनाब, देहात का रहने वाला हूं, बहुत ही दूर से आया हूं, अमीरुल मोमिनीन से मिलना है। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने पूछा, अच्छा ये बताओ, खेमे के अंदर जो औरत रो रही है, कराह रही है, वो कौन है? इतना सुनने के बाद वो देहाती गुस्से में लाल पीला हो गया कि आपका क्या मतलब, जिस बात से आपकी कोई गर्ज नहीं, आप उसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं? अपना काम कीजिए, आगे बढ़िए। उसको नहीं मालूम कि जिससे बात कर रहा खलीफा वक्त है, अमीरुल मोमिनीन है। अमीरुल मोमिनीन ने प्यार से कंधे पर हाथ रख के पूछा, मेरे भाई बता तो सही, क्या तकलीफ है, क्या दिक्कत है, क्या परेशानी है, हो सकता है मैं तेरी मदद कर सकूं?
उसने कहा, जनाब परेशानी यह है, मेरी बीवी है अंदर, हामला है, विलादत का वक्त बिल्कुल ही करीब है, बच्चे की पैदाइश का वक्त बिल्कुल ही करीब है, न जाने किस वक्त बच्चे की विलादत हो जाए, इस वक्त एक औरत की ज़रूरत होती है, मेरे पास कोई ऐसी खादमा नहीं है जो मेरी बीवी की मदद कर सके, कोई ऐसी औरत नहीं है जो मेरी बीवी का ऐसा साथ दे सके, उसको दिलासा दे सके। अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो उसकी बात को सुनकर आगे कोई बात नहीं की, भागे हुए अपने घर गए। अपनी बीवी उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह ताला अन्हा, ये कौन है उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह ताला अन्हा? फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा और अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की लाडली बेटी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह ताला अन्हा। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हा अपनी बीवी को कहते हैं, ए उम्मे कुलसूम जल्दी से खड़ी हो जाओ, आज तुम्हें नेकी कमाने का बहुत बड़ा मौका मिल गया है। कहा, क्या हुआ, कौन सा मौका मिल गया? सारा वाकया सुनाया, सब कुछ बताया। बीवी भी नेक खड़ी हो गई, जिन चीजों की जरूरत होती है सबको अपने हाथ में लिया। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने अपने घर से हांडी उठाई, गल्ला लिया, लकड़ी उठाई, पहुंचे मदीने से बाहर उस मैदान में जहां खीमा लगा हुआ था, जहां वो देहाती बेचारा परेशान था। पहुंचकर उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हों ने बीवी को खीमे के अंदर भेज दिया। खुद खलीफा वक्त है, अमीरुल मोमिनीन है, खुद उस देहाती के साथ खाना पकाने में मशगूल हो गए। ये होते हुक्मरा, इसका नाम है हुक्मरा, इसको कहते हैं हाकिम वक्त। खुद आग जलाने के लिए लकड़ी में फूंक मार रहे हैं उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो। इतने में अंदर उस औरत को बेटा पैदा होता है, बेटे का जन्म होता है। उम्मे कुलसूम को चूंकि बताया नहीं था कि उसको मत बोलना मैं अमीरुल मोमिनीन हूं, उम्मे कुलसूम ने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन अपने साथी को खुशखबरी दे दीजिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेटे की दौलत से नवाजा है। उस आदमी ने सुना, अल्लाहु अकबर, जो मेरे साथ खाना पका रहे हैं, जो आग जलाने के लिए लकड़ियों में फूंक मार रहे हैं, वो हमारे अमीरुल मोमिनीन हैं। अल्लाह, ये होते हैं खलीफाए वक्त, हाकिमे वक्त, जिनका काम होता है लोगों के जख्मों पे मरहम डालना, जिनका काम होता है लोगों के आंसुओं को पोंछना, जिनका काम होता है लोगों के दुख दर्द में उनका साथ देना, दुख दर्द में। मेरे भाइयों, ना जाने इस तरह के और कितने वाकयात हैं, हमें ज़रूरत इस बात की है मेरे भाइयों, हम और आप भी अपनी ज़िंदगी में हर तरह के जुल्म से बचे, छोटे बड़े हर तरह के, किसी के माल पे कब्जा ना करो, कभी नाहक किसी की इज्जत को पामाल ना करो, कभी किसी की तहकीर और तजलील ना करो। क्यों? इसलिए कि अगर आपकी जात से किसी पे जुल्म हुआ और उस मजलूम की आह अल्लाह रब्बुल आलमीन तक पहुंच गई, आप लाख नमाजी हैं, आप बहुत बड़े मुत्तकी हैं, आप बहुत बड़े परहेजगार हैं, आपने हज पे हज कर रखा है, सारी नेकियां आपने की हैं, लेकिन अगर आपसे जुल्म हुआ, मजलूम की आह निकल गई, तो आपकी नेकी आपके काम नहीं आएगी। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां कानून है, दुआ की कबूलियत का अलग कानून है और बददुआ की कबूलियत के लिए अलग कानून है। दुआएं सिर्फ खास लोगों की कबूल होती है, लेकिन मजलूम कोई भी हो, काफिर हो, मुशरिक हो, बिदत बिदती हो, कोई भी हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर मजलूम की बददुआ ज़रूर सुनता है। तो अगर कोई मुसलमान भी किसी काफिर पे जुल्म करता है और उसके यहाँ से आह निकल गई, तो आपका तकवा, आपका इस्लाम, आपकी नेकी उसके आह से आपको नहीं बचा सकते। तो ये जुल्म इंसान को दुनिया में भी जलील करता है
और आखिरत में भी जलील करेगा। बस ज़रूरत इस बात की है अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको हर तरह के जुल्म से महफूज रखे, हर तरह के छोटे बड़े जुल्म से बचा कर रखे और अदल व इंसाफ का आलम बरदार बनाए। जब तक ज़िंदा रखे इस्लाम पर ज़िंदा रखे, जब हमारा ख़ात्मा हो ईमान बिल खैर पे हो।